मौसम अनम्यूट योरसेल्फ। Hello everyone and welcome to the awareness drive. So we'll start very soon. So we have almost 7 people with us here who are the most talented people that can speak on this topic and aware you about it. So we'll start with the introduction. So first of all, we have Dr. Naveen Patel. He's MS ENT and a senior ENT and head and neck surgeon. Then we have Dr. Harsh Toshinwal, who is MD in infectious disease, ex-associate professor in BG Medical College. Then we have Dr. Brijesh Anil Patel. He's MDS and he studied from Harvard School from United States of America, and he's a oral implant surgeon and a cosmic dental specialist. Then we have Bhakti Kudavat, the amazing actress, and who is doing a lot right now for the social benefit of the society and using her platform to raise a voice. Then we have Dr. Parth Oza, who is an amazing singer, actor, and also a degree of MBBS holder. And then we have the duo of Mr. Parin and Mayank on board along with the experts and the celebrities. They both are doing tremendous job during the second wave of COVID. Alone, they have started a WhatsApp group and now they have a team of more than 500 volunteers across India. They are super fast to provide all the COVID resources with real-time bed availability, plasma requirements and many other. Mayank is a steps pass out and is an architect of and founder of Saksham Group, and Parin is an event manager and a founder of COVID Sarthi. So that's all that we have today. Everyone, welcome here and thank you for being here. And we'll start the panel by the first and the most common question that we are asked is, what is mucormycosis? So I would like Dr. Harsh Toshinwal to enlighten and tell our viewers what is it. Should I speak in English? Yes, Hindi or English, anything is fine. Okay. Good evening, everyone. See that everyone is aware this new disease which has cropped up in patients who are COVID positive or recently affected with the COVID. This is a fungus, which is a mold type of fungus, so we call it a mycelia fungus. This fungus is known or existing on this earth more than a century. And since very few cases used to be reported throughout the world, there is no much, scientific information available for this mucormycosis. We know that mode of transmission, that usually it happens to patients who are diabetic, who are severely diabetic. जिन व्यक्तियों को डायबिटीज होता है और जिनको उसमें एसिड ज्यादा बन जाता है, उन पेशेंट्स को ये ज्यादा अफेक्ट करता था, लेकिन बहुत कम मात्रा में इस रोग को देखा गया था आज तक। 100 साल से भी ज्यादा ये रोग एग्जिस्ट कर रहा है। ये वातावरण में रूटीन में ये फंगस रहती है, पानी में, मिट्टी में, सॉइल में, वातावरण में, और ये फंगस कहीं भी एंटर कर लेती है, यूजुअली नाक के थ्रू या मुंह के थ्रू या स्किन में कट्स हो वहां पे। और यूजुअली ये डायबिटिक पेशेंट या जो स्टीरॉयड ले रहे हैं ज्यादा उसमें, और या फिर ऐसे व्यक्तियों को जिनको कैंसर की ट्रीटमेंट चल रही है, जो हम कह सकते हैं इम्यूनो सप्रेस्ड, जिनकी इम्यूनिटी डाउन है किसी भी कारण से, उन लोगों को ही ये रोग होता था। सरप्राइजिंगली हमारे पहले जो पहली वेव हमारी आई कोविड की, उसके बाद में हमने बहुत सारे पेशेंट देखे जिनको सडनली म्यूकोरमाइकोसिस होने लगा, पर पर्टिकुलरली जिनको साइनसिस में और मुंह में, दांत के ऊपर, आंखों में और ब्रेन में इस फंगस को पाया गया। और अभी तक उसका ये कारण तो मालूम ही है कि जो डायबिटिक पेशेंट है उनको होता है, या जिनको स्टीरॉयड देते हैं जिनको होता है, लेकिन उसके अलावा भी कोई ऐसे और कारण होंगे जो हम पता नहीं कर पाए हैं, जिसके कारण कोविड पेशेंट्स में इस गति से इस रोग को देखा गया है कि अब ये एक एपिडेमिक शेप में, जैसे हम कह रहे हैं कोविड पैंडेमिक है, तो अभी म्यूकोरमाइकोसिस इंडिया में एपिडेमिक शेप में है, मतलब इतने पेशेंट हैं कि आप उसको किसी भी तरह से रोक नहीं पा रहे हैं, और हर डॉक्टर से जूझ रहा है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि अभी दवाओं की अवेलेबिलिटी शॉर्टेज में है, तो इसके बारे में मैं बाद में बात करेंगे। लेकिन म्यूकोरमाइकोसिस एक फंगस है जो बहुत सालों से इस पृथ्वी पे है,
और यूजुअली डायबिटिक पेशेंट को होती है, पर कोविड के कारण अभी ये ज्यादा लोगों में देखने को मिल रही है। ओके, सो आई वुड लाइक टू हैव द सेकंड टॉपिक नाउ, व्हिच इज पेशेंट्स ऑफ व्हिच इलनेस नीड्स टू मेक अटमोस्ट केयर इन दिस इन्फेक्शन। डॉक्टर नवीन, इफ यू कैन टेल अस अबाउट इट। Yeah, so actually, the patients who are who has got a COVID and they are recovering from COVID or has an association with diabetes or comorbidity, means because they have taken steroids and they develop from a non-diabetic state to a diabetic stage. So the precaution is that they have to control their diabetes very well. Most of the people, when they have an low oxygen level, they are prescribed steroids, and the physicians, the patients, everybody is concerned about oxygen. They don't look at the glycemia control. They look at keep a watch on diabetes control. It's a diabetes which remains uncontrolled, produces a state of known as acidosis or a ketoacidosis, and this ketoacidosis with iron-rich tissues, which is very common in COVID, predisposes you to a development of mucormycosis or a fungal infection. Okay. So now the third topic, which is when and which doctor do you consult after you are infected or you think you are? I would like Mr. Parthuza to tell us about it. So first of all, hello everybody to all the respected people. I think as far as mucormycosis is concerned at this point of time, in fact, I would like to take it further from my own self and ask all the respected doctors here that this is a question to Naveen sir, that what is the category of first line of treatment which we can put in for the patients basically who are associated with mucormycosis, and what is the first role model of the doctor in touch, especially after the symptoms are detected or there is a suspicion? So thank you, Par. Actually, the first point of contact is either an ENT surgeon or ear, nose and throat surgeon, or it is a dental surgeon, because when you have something happening with your nose, I'll just share my screen. Okay. Can you see this? Yes, yes. When I just have to tell all the audience that fungi was present on this planet Earth even before the humans. And they have more right on the planet Earth than us. It is human species who needs to learn to survive and not the fungi. So fungi was there. It's we have grown vulnerable, so we have started developing infection. How does it happen? How does it affects you? So what are the problems which you face? There are two types of mucormycosis. One is called nose, rhino means nose, orbitum is eye, cerebral means brain. So it's a rhino orbito cerebral mucormycosis. It presents like naak mein band ho jana, naak mein congestion ho jana, naak mein se foul smelling discharge aata hai, brownish, blackish. Bahut pain hota hai, facial pain and numbness in and around your jaw. You have a severe headache and pain behind your eye. You go to the dentist with a loose tooth or severe pain in the tooth, or occasionally it presents like a presentation like this, like a blackening on the face or blackening of the skin on the chin. So, and occasionally it can present like this, something like a blackening in the mouth, like this. Or it can be a bloodstain discharge like this from the nose. Or it can be a swelling like this in the eye. Or you suddenly complain about a vision loss or a double vision, or eye bulging out known as proptosis. And this is how the patients present. And the first point of contact is an ENT surgeon or a dental surgeon. I think then we can take the next question, Parth. Yeah. Yes, sir. Okay.
So the fourth topic that we will talk about is what is and how does the treatment work in this situation after getting detected of the infection? What is the treatment that we think we should be having, and what is the relation between COVID and mucormycosis? And I would like Dr. Naveen to talk about it as well. So, for all the viewers and audience, we would like to tell that, look, mucormycosis, if it is diagnosed early, then it can be treated very effectively without losing eye or without it giving you a disfigurement. And there are two types of treatment. One is surgical treatment and one is called medical treatment. I will be talking about surgical treatment. I'll tell Dr. Toshniwal to talk about medical treatment, which are the drugs available. So first, I will ask Dr. Toshniwal to talk about medical management. What are the drugs available? Because this is basically a medical disease. It's not a surgical disease. So, Dr. Toshniwal, you can first explain about medical part and then I'll talk about surgery. Yeah, very correct. So, in medical treatment, I'll come to sir, if I can intervene for a second, Toshniwal, sir. Yes, sir, please. Yeah. People are a little bit asking about the conversation in the Hindi also along with the English part. So, if you can take care of that. Yeah, Thank you very much. Sure. Just 1 minute. So when hum treatment ki baat karenge, to pehli treatment hoti hai injection. Aur this is the treatment. Mucormycosis ke liye koi bhi ek treatment available hai, to wo hai injection amphotericin B. Injection amphotericin B do tarah ke aate hain. Ek hota hai liposomal, jo bada costly injection hota hai. Uska dose bhi थोड़ा सा भारी होता है, ज्यादा होता है, 5 मिलीग्राम पर किलोग्राम ऑफ बॉडी वेट एवरी डे, और ड्यूरेशन भी आपको करीबन 4 to 8 weeks, डिपेंडिंग आपको कितनी सीवियरिटी का इन्फेक्शन है, वो जो डेंटल सर्जन या ईएनटी सर्जन देख के बताते हैं कितने साइनसेस इन्वॉल्व है, आंख भी इन्वॉल्व हुई है नहीं, आपके ब्रेन तक म्यूकर फंगस आपकी पहुंची है नहीं, तो उसको आपको देख के ड्यूरेशन नक्की करना पड़ता है, 4 week, 6 week, 8 week इंजेक्टेबल मेडिसिन. So it's a long way to go. Liposomal के अलावा दूसरा amputation होता है जो simple वाला था, conventional, जो थोड़ा सा economic भी होता है, उसका भी duration same रहता है, लेकिन इसमें side effects बहुत होती हैं. तो या तो kidney पे आपकी तकलीफ हो सकती है, kidney थोड़ी सी affected हो जाती है, creatinine और urea बढ़ जाता है, temporary होता है, लेकिन कभी-कभी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, even dialysis तक की बात हो जाती है. दूसरा होता है potassium कम हो जाना. तीसरा होता है रोज कभी बुखार आना, कभी एनीमिया या हीमोग्लोबिन कम हो जाना. तो दिस इज अ टॉक्सिक ड्रग. ये मतलब ऐसी दवा नहीं है जो आप सिंपल घर पे लिख दिया, किसी ने इंजेक्शन चला दिए. तो इनिशियल आपको हॉस्पिटलाइज होके इंजेक्शन एम्फोटेरिसिन बी की दवाई लंबे समय तक लेनी है. दूसरी दवा है जो मुंह से और गोली दे सकते हैं, वो है इसुआकोनेजोल एंड पोसाकोनेजोल. आजकल सब लोग जो इस रोग से पीड़ित हैं वो ये जानते हैं, इसके लिए भी सब दौड़ रहे हैं और प्रोक्योर करने के लिए तकलीफ है और करने की कोशिश करते हैं. लेकिन ये दवा इनिशियल ट्रीटमेंट नहीं है. जब आप इनिशियली 4 week, 6 week ट्रीटमेंट ले लेते हैं, साथ में सर्जिकली डिब्राइडमेंट, मतलब सब जितनी फंगस है, जितने वहाँ टिश्यू मरी हुई है, जितनी ब्लैक कलर की, सर ने जो बताए थे अभी नवीन पटेल सर ने, तो वो सब ऑपरेशन करके निकाल देते हैं, तभी ये इंजेक्शन और गोलियां असर करती है. गोलियों का काम रहता है एडजुवेंट, साइड रोल. तो इट्स नॉट पार्ट ऑफ द इनिशियल ट्रीटमेंट, बट इट हेल्प्स इन कंप्लीटिंग द ट्रीटमेंट आफ्टर इंजेक्शन कोर्स इज ओवर. सर्जिकल डिब्राइडमेंट सर बताएंगे, लेकिन इट्स अ पार्ट एंड पार्शल ऑफ ओवरऑल ट्रीटमेंट. सो अकेली मेडिसिन भी काम नहीं करेगी, सिर्फ सर्जरी भी काम नहीं करेगी. आपको सर्जिकली करेक्ट करना है, वहां पे जितनी टिश्यू मर गई है उसको निकालना है. तो जितना बल्क हम निकाल सके वो निकालने के बाद हमको इंजेक्शन एम्फोटेरिसिन बी देना है, जिसकी अभी आप लोग जान रहे होंगे थोड़ी शॉर्ट सप्लाई है. डायबिटीज को कंट्रोल करना इज प्राइमरी थिंग. एज जैसे आप, मैंने आप लोग बताया कि सबसे ज्यादा इसमें प्री डिस्पोजिंग फैक्टर है वो है कोविड और फिर डायबिटीज. तो डायबिटीज कंट्रोल करने से हो सकता है कोविड ये म्यूकोरमाइकोसिस ना हो, या यदि होता है और हम डायबिटीज को अच्छे से कंट्रोल कर देते हैं तो हमारी ड्यूरेशन ऑफ ट्रीटमेंट शायद 8 week की जगह 4 week में ही हम उसको फिनिश कर सकते हैं.
दूसरी दवाएं जो कैंसर की चल रही हो, स्टीरॉइड चल रहे हो, तो उसको प्रॉपर टाइम पे हमको विड्रॉ करके या कम करके उसको बंद करना है, क्योंकि जब हम इम्यून सप्रेशन थेरेपी जैसे स्टीरॉयड है या कैंसर की दवा वो साथ में चालू रखते हैं तो फिर म्यूकोर उसकी प्रेजेंस में बढ़ता जाता है। तो ये हुआ अलग अलग स्टेप्स ट्रीटमेंट के। अब मैं सर से कहूंगा वो सर्जिकल ट्रीटमेंट के बारे में बात करेंगे। थैंक यू हर्ष भाई। आई विल शेयर माय सो फर्स्ट थिंग इज when surgery comes into the picture, the first what how to diagnose हम लोगों को ये निदान कैसे करना है, इसके लिए आपका ENT surgeon नाक में एक एंडोस्कोप लगाता है, एक आपको बोलता है कि आपको एक सीटी स्कैन कराना है और एक MRI कराना है। MRI सादा MRI नहीं है, कॉन्ट्रास्ट माने एक गैडोलिनियम करके कॉन्ट्रास्ट डाल के एग्जामिनेशन करना पड़ता है। हमें देखिए डिजीज को थ्री डायमेंशनली देखना पड़ता है। जब हम नाक में दूरबीन लगाते हैं तो ये ऐसा दिखता है। व्यूअर को अगर बुरा लगे तो मुझे माफ करना, लेकिन मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूं कि ये नाक में जब हम एंडोस्कोप लगाते हैं तो ये ब्लैकनिंग जो देख रहे हो ना, ये म्यूकोर है। ये जो म्यूकोर है वो ऐसा दिखता है। हम वहां से बायोप्सी ले लेते हैं, इसको टिश्यूज को चेक के लिए भेजते हैं, या कई बार ऐसा होता है कि इनको मुंह के अंदर एक ऐसा छाला बन गया है, आप देख रहे हैं, यहां से हम बायोप्सी ले लेते हैं और ये टिश्यूज को हम डायग्नोसिस के लिए भेजते हैं। देख रहे हैं आप, राइट। सो ये करने के बाद हम इसका अंदर कितनी तरह से फैला है वो देखने के लिए सीटी स्कैन और MRI कराते हैं विद कॉन्ट्रास्ट। इससे हमें पता चलता है कि ये थ्री डायमेंशनल डिजीज है। जब ये थ्री डायमेंशनल डिजीज होता है तो ये जो बायोप्सी करते हैं तो ऐसा ब्लैक फंगस दिखाई पड़ता है, इसलिए इसको ब्लैक फंगस बोला जाता है, लेकिन ये ब्लैक फंगस है नहीं। बिलीव मी, दिस इज नॉट अ ब्लैक फंगस, दिस इज म्यूकोरालेस, एक फंगाई की सब वेराइटी है। इट्स अ मिसनॉमर, जो लोग बोलते हैं ब्लैक फंगस तो ये सही नाम नहीं है इसका। फिर इसको हम बोलते हैं कि ये टीम अप्रोच है, ये अकेला नवीन पटेल का काम नहीं है, ये डॉक्टर हर्ष तोशीवाल का काम नहीं है। इसमें हम लोगों को इतने सारे स्पेशलिस्टों की जरूरत पड़ती है, जैसे हर्ष भाई है इन्फेक्शन डिजीज स्पेशलिस्ट, हमें बायो माइक्रोबायोलॉजी और हिस्टोपैथोलॉजी की जरूरत पड़ती है, क्रिटिकल केयर स्पेशलिस्ट इंटेंसिविस्ट की जरूरत पड़ती है, मस्तिष्क के स्पेशलिस्ट न्यूरोलॉजिस्ट ENT, आंख के डॉक्टर, दांत के डॉक्टर और दांत के सुपर स्पेशलिस्ट, ओरल सर्जन, न्यूरो सर्जन, रेडियोलॉजिस्ट जो सिटी स्कैन MRI करते हैं। देखिए साहब, ये टीम अप्रोच है, ये अकेले एक डॉक्टर का काम नहीं है। और फिर जो ट्रीटमेंट आती है वो सर्जरियां होती है, लेकिन सर्जरी के बारे में मैं लोगों को ये बताना चाहूंगा कि ये सर्जरी नाक के नॉस्ट्रिल में से नेचुरल ओरिफिस सर्जरी बोलते हैं हम लोग। ये नाक के अंदर से हम एंडोस्कोप लगाते हैं, जैसे आप एक वीडियो गेम खेलते हैं इसी तरह से हम वर्चुअल रियलिटी करते हैं, इसी तरह से हम नाक में अंदर से जाके एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी करके ये सब चीजों को निकाल पाते हैं। अगर ये तलवे से इन्वॉल्व है तो हम दांत निकाल पाते हैं, जो मेरे डेंटल सर्जन डॉक्टर ब्रिजेश जी आपको बताएंगे, और वहां से भी हम अप्रोच करके पैलेट से भी हम अप्रोच कर सकते हैं। हम मिनिमली डिसफिगरिंग सर्जरी की फेवर में हम इसे बोलते हैं मिनिमली इन्वेजिव अप्रोच, जहां पेशेंट को किसी भी तरह से डिसफिगरमेंट ना हो। देखिए हरेक लोगों को पहला टेंशन ये होता है कि हम कैसे दिखेंगे सर्जरी के पश्चात। अगर आपके अर्ली डायग्नोसिस है, अर्ली ट्रीटमेंट है, तो बिलीव मी मिनिमली इन्वेजिव सर्जरी इज हियर एंड इट विल सेव डिसफिगरमेंट फॉर यू। या वी कैन टेक द नेक्स्ट क्वेश्चन। Okay, so as we all know it now, how it looks and how it is, I would like to talk about the topic that is very much going on right now, which is injections crisis. The crisis that we all are suffering right now, which is very tough to deal with. I would like all the three doctors to talk about the injection crisis and to what alternatives do we have or whatever the whole crisis is about. If Mr. Harsh Toshniwal can start first. देखिए सर, ये हमारे स्कोप के अंदर नहीं आता है कि हम क्राइसिस क्यों हुई है या कैसे हुई है। इतना हम जरूर कह सकते हैं कि किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतने सारे केसेस इतने शॉर्ट ड्यूरेशन में हमको देखने पड़ेंगे, ठीक है।
एंड ये बड़ी दुर्भाग्य की बात है कि कोविड में से निकले, अब लोग ये कह रहे हैं कि अच्छा होता हमको कोविड हो जाता, लेकिन नौकर जो है वो इतना खराब रोग है। तकलीफ ये नहीं है, तकलीफ मान लो आपने अर्ली डायग्नोसिस किया, डॉक्टर नवीन पटेल साहब ने या डॉक्टर ब्रिजेश ने उसको सर्जरी करके निकाल दिया, हमने अपनी ट्रीटमेंट दे दी, लेकिन ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है, मेडिसिन अवेलेबल नहीं है, जो सबसे बड़ी आज चुनौती हमारे सामने, सबसे बड़ा चैलेंज है हमारे सामने। अब ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, इट्स बियॉन्ड एनीवनस स्कोप, और गवर्नमेंट भी अपने स्टेप्स ले रही है, उन्होंने प्रोक्योर किए हैं बहुत सारे इंजेक्शन, ऐसा बताया गया है कि 5,000-10,000 इंजेक्शन हर सिटी में उन्होंने प्रोक्योर करके रखे हैं, सिविल हॉस्पिटल में अलायदा इसका एक अलग से वार्ड बनाया हुआ है, लेकिन फिर भी पेशेंट प्राइवेट में आते हैं और वो कहते हैं कि हम सिविल जा रहे हैं लेकिन वहाँ ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है, हमें रीजन नहीं मालूम व्हाई इट हैपेंस। इंडिया में ये बात पहले भी देखी गई, आप लोगों को मालूम होगा कोविड के समय में रेमडेसिविर की शॉर्टेज होती थी, उसके लिए लोग दौड़ते थे, जिस चीज की ज्यादा जरूरत है, डिमांड है, वो सप्लाई कम हो जाती है, दैट इज द ट्रेंड इन आवर कंट्री, एंड वी आर वेरी सॉरी टू से दैट दिस इज समथिंग व्हिच इज बियॉन्ड द यू नो रीच ऑफ एनी डॉक्टर। सो आई डू नॉट नो व्हाट इज रॉन्ग, बट मैं इतना जरूर कहूंगा कि इतना देखने के बाद हम जो रिसर्च तो नहीं कर पाए, लेकिन लोग सिर्फ डायबिटीज का जो बोलते हैं, आपकी तरह बहुत लोग, रोज मीटिंगें हो रही है और सब लोग ये बोलते हैं कि डायबिटीज में कोविड हो गया है, लेकिन मैं सबसे यही पूछता हूँ कि यूएसए में भी, यूनाइटेड किंगडम में, यूरोपियन कंट्रीज में, अफ्रीका में, साउथ अमेरिकन कंट्रीज में, सब जगह कोविड है, सब जगह डायबिटिक पॉपुलेशन है, लेकिन वहां पे म्यूकोरमाइकोसिस नहीं है, तो हम ऐसा क्या कर रहे हैं जिसको हम कुछ रोक सकें कि यहाँ के लोगों को म्यूकोरमाइकोसिस ना हो। और ऐसा हमने अपनी स्टडी में पाया है, इट इज नॉट ऑन अ प्लेटफॉर्म ऑफ साइंटिफिक, स्टिल वी कुड नॉट प्रूव दैट अननेसेसरी जो हम लोग स्टीम ले रहे हैं बिना बात के, मार्च 2020 से अभी हो गया है मई, 1 साल 3 महीने से हम स्टीम ले रहे हैं, खूब स्टीम ले रहे हैं, खूब काढ़े पी रहे हैं, अपनी म्यूकस मेम्ब्रेन को हम इंजरी दे रहे हैं, लेकिन कोविड को हम रोक नहीं पाए। और प्रोबेबली वो एक अलग रीजन, ये एक रीजन लगता है जिससे इंडिया में ज्यादा लोगों को कोविड के बाद म्यूकोरमाइकोसिस हुआ है। डायबिटिक पॉपुलेशन सब जगह, इट्स थ्रू आउट द वर्ल्ड, ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में ही अनकंट्रोल्ड डायबिटीज है, डायबिटिक पॉपुलेशन इज ओमनीप्रेजेंट, इट्स इन एवरी कॉन्टिनेंट ऑफ द वर्ल्ड, बट म्यूकोरमाइकोसिस इज नॉट एग्जिस्टिंग इन एडवांस कंट्रीज, बिकॉज प्रोबेबली द थिंग विच इज डिफरेंट इज वी आर अननेसेसरी गोइंग फॉर ऑल्टरनेटिव ट्रीटमेंट विच इज नॉट बीन रिकमेंडेड बाई एनी साइंटिफिक प्लेटफॉर्म। सर, मैं एक क्वेश्चन इसके साथ एड करना चाहूंगा जी, कि जैसे आपने बताया कि एम्फोटेरिसिन बी एक ही इंजेक्शन है और उसके दो वेरिएंट्स है, वन इज अ लाइपोसोमल एंड वन इज अ नॉन लाइपोसोमल, तो मैं आपसे जानना चाहूंगा कि लाइपोसोमल इंजेक्शन कॉस्टली है और कई बार अवेलेबल नहीं है, तो नॉन लाइपोसोमल इंजेक्शन की एप्लीकेशन आपकी प्रैक्टिस में कौन से पेशेंट में कर सकते हैं, कितना सेफ है, और अगर करना पड़ता है कंपल्सरीली, अगर लाइपोसोमल अवेलेबल नहीं है तो क्या क्या ध्यान रखना पड़ता है, या कंप्लीटली नहीं ही दे सकते, वो कंफ्यूजन है लोगों में, तो वो आप एक थोड़ा सा उसके ऊपर फोकस कीजिए। यस यस, थैंक यू वेरी मच ब्रिजेश। कन्वेंशनल एम्फोटेरिसिन बी इज आल्सो अ स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट ऑफ स्टैंडर्ड केयर ऑफ ट्रीटमेंट अवेलेबल इन द वर्ल्ड। लाइपोसोमल एम्फोटेरिसिन बी हैज बीन डिस्कवर्ड ओनली इन लास्ट कपल ऑफ डिकेड्स, I would say last 20 years or 30 years. उसके पहले only treatment which was available was conventional, जो बहुत economic है। यदि मैं आपको कहूँ कि एक suppose एक 60 kg का weight वाला आदमी है जिसको COVID होने के बाद, steroid देने के बाद mucor हुआ है, तो उसमें conventional का dose भी कम होता है, 1 milligram per kilogram वो body weight, तो 60 kilo के वजन के लिए सिर्फ 60 milligram हमको चाहिए, जबकि लाइपोसोमल हमको 5 मिलीग्राम पर किलोग्राम बॉडी वेट, मतलब 60 के लिए हमको 300, 60 केजी वेट वाले पर्सन के लिए 300 मिलीग्राम का हमको लाइपोसोमल चाहिए। लाइपोसोमल का 50 मिलीग्राम का एक बल्ब 7,000 से 10,000 रुपए का आता है, रोज के 6 बल्ब देने हैं, तो यू कैन इमेजिन द कॉस्ट, एंड दैट टू ट्रीटमेंट विल लास्ट फॉर 4 weeks, 6 weeks, 8 weeks, वी डू नॉट नो द ड्यूरेशन। ओके, सो कन्वेंशनल हम देते हैं, अभी भी दे रहे हैं, अनफॉर्चुनेटली कन्वेंशनल भी अवेलेबल नहीं है लोगों के लिए पास, उसके लिए भी वो मारे मारे दौड़ रहे हैं, दो दो इंजेक्शन के लिए हर दिन को, आज सर सुबह मिला है तो हॉस्पिटल में आएंगे और लगाएंगे, वरना उस दिन उनको हॉलीडे हो जाएगी।
ओके, तो मेरी जो समझ है उसके हिसाब से जो किडनी के पेशेंट्स है जहां पे जो नेफ्रोटिक कंसर्न है वहां पे आप स्ट्रिक्टली हो सके तब तक अवॉइड करते हैं, लेकिन अगर पेशेंट नॉर्मल है नेफ्रोटोटिकली फाइन है फिजिशियन उसको अगर टेक केयर कर सकते हैं तो इन केसेस की स्कैर्सिटी बहुत है तो नॉन लाइपोसोमल यूज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं हम कर रहे हैं एग्जैक्टली exactly. लाइपोसोमल अवेलेबल नहीं है exactly. और जो लोग हैं वो यही लेके आ रहे हैं और गवर्नमेंट के फिगर क्या है मुझे मालूम नहीं, पर नवीन सर रोज के 10 ऑपरेट कर रहे हैं, इसी तरह हर ईएनटी वाले ऑपरेट कर रहे हैं, आप लोग जो डेंटल सर्जन है सब ऑपरेट कर रहे हैं, तो आप समझिए कितने पेशेंट है गवर्नमेंट yes. फिगर पे अगर छोड़ दीजिए, लेकिन yes. हम लोग क्यों ये मीटिंगें कर रहे हैं, अवेयरनेस का प्रोग्राम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम जान रहे हैं देयर इज अ प्रॉब्लम, देयर इज अ सीवियर प्रॉब्लम, देयर इज अ डिवेस्टेटिंग सिचुएशन एंड प्रोबेबली सॉल्यूशन इज नॉट अवेलेबल, बट माय रिक्वेस्ट इज टू ऑल ऑडियंस दैट कन्वेंशनल एम्फोटेरिसिन इज इक्वली इफेक्टिव, ये okay. कुछ लोग जो बोलते हैं या कुछ डॉक्टर बोलते हैं कि लाइपोसोमल ही होना चाहिए, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, आप कन्वेंशनल और नॉन लाइपोसोमल इकोनॉमिक लाइपोसोमल एम्फोटेरिसिन भी का उपयोग कर सकते हैं, यह है कि आपको हर ऑल्टरनेट डे आपको किडनी की जांच करानी है, यदि कभी ज्यादा बढ़ता है तो उसको हम लोग पोटेशियम और हाइड्रेशन के थ्रू आप ज्यादा फ्लूइड देख के उसको वापस किडनी को नॉर्मल कर सकते हैं, हम सात दिन इंजेक्शन दे के दो दिन उसको रोक भी सकते हैं, इस तरह से हम पूरा करके 4 से 6 वीक में बहुत पेशेंटों को हमने इस तरह से ठीक किया है। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर, एंड डॉक्टर नवीन सर इफ यू कैन फोकस ऑन द सेम टॉपिक। सो रिगार्डिंग द ड्रग अवेलेबिलिटी, मैं एक चीज ये प्लेटफॉर्म पे बोलना चाहूंगा कि देखिए हमारे हिंदुस्तान में जो पहुंच वाले लोग है ना वो दवाई का स्टॉक करते हैं, अगर हमें जरूरत पड़ जाएगी तो हम अपने लिए लेके रखते हैं, ये ट्रेंड बहुत डेंजरस है, इसके कारण जिसको जरूरत है उसको दवाई नहीं मिलती है, सो डू नॉट होल्ड दिस मेडिसिन, नंबर वन। नंबर टू, कन्वेंशनल एम्फोटेरिसिन बी इज इक्वली इफेक्टिव, अगर आपके पास लाइपोसोमल नहीं मिल रही है लेकिन कन्वेंशनल है तो आप लीजिए, दवाई मत ना लो ऐसा मत करो, प्लीज टेक द मेडिसिन। कन्वेंशनल एम्फोटेरिसिन बी पहली और सबसे अच्छी दवाई है, अगर इसके साथ में किडनी में डैमेज होना माने पहले डोज में नहीं होता है ब्रिजेश भाई, yes. ये धीरे धीरे आता है, yes, और बहुत बड़ा भी कर सकते हैं, ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन है आज की तारीख में सर सोसाइटी में, दैट्स व्हाई आई आस्क दिस क्वेश्चन टू बोथ ऑफ यू दैट पीपल आर स्टिल कंफ्यूज अबाउट इट व्हेन दे आर सीइंग द मेडिसिन ब्रिजेश, यस यस मेडिसिन इट्स पेनफुल फॉर मी एंड हर्ष, yes that people in search of medicine don't take the medicine which is available, which is available exactly hum log bahut hairan ho jate hain, very true, kyun dhoondne nikalte ho, jo pada hai usko le to lo pehle, absolutely right. Sir ek aur ek question I will put it for both the senior doctors that jo symptoms hote hain mucormycosis ke wo majority during the covid patient jo covid jisko chal raha hai abhi और कोविड होने के बाद ज्यादा कौन से स्टेज में देखा जाता है म्यूकोरमाइकोसिस के जो अर्ली सिम्टम्स है, या अगर कोई पेशेंट देख रहा है अभी जिसको कोविड ऑलरेडी इज अंडर गोइंग द कोविड आइसोलेशन और जिसको कोविड हो गया है तो कौन कौन से सिम्टम्स है वो जो स्ट्राइकिंग उसको ध्यान रखना है, छोटा सा भी है कि जो अर्ली स्टेज में अपने आप को वो डिटेक्ट कर पाए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जैसे हमारे डेंटल पेशेंट आते हैं तो वैसे भी दांत हिलता रहता है तो वो ज्यादा ध्यान नहीं देते, तो अभी के स्टेज में हम पेशेंट को बताते हैं कि अगर थोड़ा सा भी हिल रहा है, अगर भले ही आपकी टेंडेंसी है लेकिन आप इमीडिएटली डॉक्टर को जाकर बताओ कि मेरा दांत हिल रहा है, इट कुड बी, सो अर्ली स्टेज में आप उसको प्रिवेंट कर सकते हैं, सो ऐसी क्या क्या प्रिवेंशन चीजें हैं जो पेशेंट को ध्यान में रखनी है ड्यूरिंग कोविड एंड आफ्टर कोविड। Also, I would like to add it to Dr. Brijesh is that, you know, most of the time, even I've lost a family member because of mucormycosis. Problem क्या है ना कि पेशेंट आइसोलेशन में होता है, पेशेंट को कोविड ऑलरेडी होता है तो परिवारजनों को तो पता ही नहीं चलता है कि उनको ये हुआ है। सो नाउ रिपोर्ट्स में आपको क्या देखना है, सो दैट यू नो कि इट कैन बी अ फंगल इन्फेक्शन, तो ओनली थिंग एज अ फैमिली यू सी इज रिपोर्ट्स, आपको अंदर तो जाने नहीं देते, आप ना पेशेंट खुद देख सकता है कि उनके नाक में से वो ब्लैक यू नो ब्लैक स्टेन्स निकल, वेरी ट्रू, वेरी वाइटल क्वेश्चन, सो रिस्पॉन्सिबिलिटी इज ऑन द डॉक्टर नर्सेस एंड प्रोबेबली पेशेंट के जो रिलेटिव्स होते हैं उनके पास सिर्फ रिपोर्ट्स आती है, तो आई थिंक हाउ डू यू नो कि दे आर गोइंग इनटू द सेकंड स्टेज
or they are beginning with mucormycosis? Yes. I think I'll tell Harshbhai to answer first and then I'll answer. Okay. My answer is very simple. First thing is, we do not encounter this disease by and large. I'm not seeing that. अभी हम देख रहे हैं कि कोविड की ट्रीटमेंट चल रही है हॉस्पिटल में, उसी दौरान उनको म्यूकोरमाइकोसिस हो गया, बट ज्यादातर केसेस उनको आफ्टर फिनिशिंग द कोर्स ऑफ कोविड आइसोलेशन, ओके, करीबन घर पे आने के बाद या हॉस्पिटल में भी आइसोलेशन पूरा होने के बाद, दैट इज द टाइम व्हेन वी आर सीइंग. एंड फर्स्ट थिंग ऑन पार्ट ऑफ द पेशेंट इज एनी अनयूजुअल सिम्टम, आपके लक्षण ऑन दिस पार्ट, हेडेक, आई पेन, loosening of the tooth, your teeth, है ना, some discharge from the nostrils, नाक में से आपको ब्लैक कलर का, या रूटीन में डिस्चार्ज ज्यादा आ गया है जो सिंपल हम देखते ही हैं कभी भी, और सिंपल साइनोसाइटिस में, बट अभी के इस वक्त में आपको पोस्ट कोविड स्टेटस है या कोविड का स्टेटस है और आपको नाक में सिक्रेशन यदि ज्यादा आ गया है तो यू शुड नॉट, आई मीन इग्नोर इट. आपको आंख में पेन है, आपको कहीं भी आपको एबनॉर्मल सेंसेशन लग रहा है, इट कुड बी अ नंबनेस फीलिंग, इट कुड बी अ लूजनिंग ऑफ टीथ, इट कुड बी पेन इन द दिस पार्ट ऑफ अपर आई, जो हमारी डेंटल लाइन है वहां पे, या आंख के नीचे या आंख के ऊपर, ठीक है, आंख की सूज जाना, ये किसी भी तरह के सिम्टम्स है, रनिंग नोज होना, इवन दैट ऑल्सो कैन बी टेकन एज अ इनिशियल सिम्टम ऑफ कोविड. दूसरा इनिशियल सिम्टम ऑफ सॉरी म्यूकोरमाइकोसिस. The number two is on the part of the doctor, high index of suspicion. और मैं फिर एक बार कहूंगा कि मेरी नम्र विनती सभी डेंटल सर्जन और सभी ईएनटी सर्जन से और आप लोगों से भी, कि आज के ही मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ. एक पेशेंट मेरे पास आए जिनको म्यूकोरमाइकोसिस डॉक्टर नवीन पटेल सर ने डिक्लेयर किया आफ्टर बायोप्सी. वो जब कोविड के 15 दिन बाद, कोविड ठीक होने के 15 दिन बाद उनको प्रॉब्लम हुई, यंग चैप, नॉट डायबिटिक, ही वाज गिवन स्टेरॉइड इन अ माइल्ड डोज ऑफ स्टेरॉइड. उनका दांत हिलने लगा, वो एक डॉक्टर के पास गए डेंटल सर्जन, उन्होंने सिर्फ उनको एक एंटीबायोटिक और एक पेन किलर लिख दी. दिस इज नॉट द टाइम व्हेन अ डेंटल सर्जन, लेट मी बी वेरी ऑनेस्ट, यस यस, नॉट द टाइम व्हेन डेंटल सर्जन डज नॉट हैव अ हाई इंडेक्स ऑफ सस्पिशन. Yes. उन्होंने 3-4 दिन दवाई ली, ठीक नहीं हुआ, दूसरे डेंटल सर्जन पास गए, उन्होंने कहा मेरे को 5-6 दांतों में रूट कैनाल ट्रीटमेंट करनी. उनको समझ में नहीं आया पेशेंट को, चले गए तीसरे के पास गए और उन्होंने एमआरआई करवाया, सामने ही बैठे हैं ब्रिजेश जी, और yes. उन्होंने इमीडिएटली कहा आप ईएनटी सर्जन को बताइए, और ईएनटी सर्जन ने उनकी बायोप्सी करी और डायग्नोसिस. तो दोनों ओर से है, आपको थोड़ा भी सिम्टम, दांत हिलने लगे हैं, दांत में पेन हो रहा है, दांत में डिस्चार्ज आ रहा है, नाक में से डिस्चार्ज आ रहा है, और एबनॉर्मल फीलिंग फेस पे आ रही है, आपको सोचना है कहीं ये कोविड तो ये म्यूकोरमाइकोसिस. और यदि आप कोविड है, आपको स्टेरॉइड दिया गया है, कोई जरूरत नहीं है डायबिटीज की, आपने स्टीम लिए, आप इनफ कारण है आपके पास कि आप जाइए. सबको मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ स्टीमें बंद करवाइए, इसलिए ट्रीटमेंट मत लें कि वो कोई बाबा बोल रहे हैं या कोई भी आके वहां पे टीवी पे बोल रहे हैं, रोज की रोज तो नई ट्रीटमेंट दे रहे हैं, तो उससे कुछ नहीं होगा. फॉलो द थिंग्स व्हिच आर, यदि हम जानते हैं कि इस ट्रीटमेंट से कोई फायदा नहीं हुआ आज तक, सबको कोविड हो रहा है, तो फिर हम उस चीज को बंद कर सकते हैं ना. वो म्यूकस मेम्ब्रेन, आप जानते हैं जो नाक के अंदर की चमड़ी है उसको म्यूकस मेम्ब्रेन बोलते हैं, मुंह के अंदर की चमड़ी को म्यूकस मेम्ब्रेन बोलती है, ये बड़ी सॉफ्ट होती है. आंख की चमड़ी को हम मेम्ब्रेन बोलते हैं, म्यूकस मेम्ब्रेन होती है. आप मिर्च नहीं लगा सकते आंख में, ठीक है ना, चमड़ी पे लगा सकते हैं, लेकिन चमड़ी कट गई तो वहां पे नहीं लगा सकते. सिमिलरली आप बहुत ज्यादा स्टीम लेने की कोशिश करते हैं कि हमको कोविड नहीं होगा, यदि कोविड तो हो ही रहा है तो उसको अलग कर दीजिए, अपनी म्यूकस मेम्ब्रेन को बचा के. एक साल से मैं ये सबको यही समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि यू नो आप ओनली बिलीव इन द फैक्ट्स एंड साइंस. आप स्टीम लेके कितने लोग ऐसे बोलते हैं हाँ मैं तो हर रोज स्टीम लेता हूँ तो मुझे तो कोविड नहीं होगा. एंड इट इज सो हार्ड फॉर अस टू एक्सप्लेन कि यू नो प्लीज बिलीव इन साइंस फॉर वंस. जब अगस्त में ऐसा हुआ कि कॉलोनी में या सोसाइटी में एक केस आ गया तो हमने क्या किया कि 5 बार ले रहे थे, 6 बार स्टीम करो. फिर जब पड़ोस में आ गया तो 6 की जगह 10 बार करने लगे और काढ़े को डबल कर दिया और अननेसेसरी अपने गले को नाक को इंजर किया. हो सकता है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं साइंस को प्रूव कर रहा हूं, लेकिन हमें ये देखना पड़ेगा कि हम क्या ऐसा कर रहे हैं कि हमारे यहाँ म्यूकोर ज्यादा है, क्यों ये दूसरी कंट्रीज में नहीं है, जबकि हर व्यक्ति आके एक ही चीज बोलता है डायबिटीज, अनकंट्रोल्ड डायबिटीज, बट पूरी दुनिया में डायबिटीज. यस,
पूरी दुनिया में कोविड है, पूरी दुनिया अमेरिका में हमसे ज्यादा खाने वाले लोग हैं, उनके डायबिटीज का तो कोई कंट्रोल का मुकाबला ही नहीं, कभी अनकंट्रोल नहीं होता है, अनकंट्रोल्ड। सो हमें अल्टरनेटिव चीजों को बंद करना पड़ेगा, सिर्फ लोग आके कह दें और हम करें और हम इतना पैसा खर्चें और हम तकलीफ पाएं, वो हमें सहन नहीं होगा। ओके डॉक्टर, माय फादर इज अ डॉक्टर एंड ही हैज सेंट मी लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस, सो आई थिंक इवन पार्थ नोज, सो आई जस्ट वांट टू आस्क यू दिस क्वेश्चन सो दैट यू बोथ ऑफ यू आई मीन ऑल ऑफ यू कैन आंसर इट टुगेदर, एंड आई रियली थिंक इट इज important when I read the question, I feel मेरे questions दो तीन है जो मैं add करना चाहती हूँ उसमें। ये है कि mostly ये hospital acquired है, correct me if I'm wrong, and is there any other reason it may be acquired at home, any reason, any precautions to be taken by the patients at home to prevent acquiring it, why only mucormycosis seems selectively in such immunocompromised patients, and why not any other fungal infection? Different patients at different places, but the fungus is same. So why? And I'll any special it. Reason as these kinds of patients, for that matter, can get any fungus? Why mucormycosis? And आपने जो वो drug बोला था जो expensive है lipophilic amphotericin B. Yeah, those are very expensive. तो अगर नहीं तो उसके अलावा कोई दूसरा drug है? And is amphotericin B available free at government hospitals? I know so many questions, but I hope you can answer all of them. So let me answer the things that what you wanted to ask. Can you repeat first question? I mean, it was a chain of questions. Yeah. Hospital acquirement. I think the first one. Okay. Believe me, this is not only hospital acquired infection. अगर आपको कोविड हुआ है, आपने स्टीरॉयड लिया है, आप डायबिटिक है, तो आप कोई कंस्ट्रक्शन साइट पे मत जाइए। ये म्यूकोर कंस्ट्रक्शन साइट पे देखा जाता है, ये म्यूकोर आपके घर के गार्डन में है, सो डोंट गो एंड स्टार्ट डूइंग गार्डनिंग पोस्ट कोविड ट्रीटमेंट पोस्ट स्टीरॉयड। आप कहा जहां कचरा पड़ा है, जहां सड़े हुए फ्रूट्स हैं, ये ऐसी जगहों पे म्यूकोर बहुत देखा जाता है, और ये कॉन्टेजियस नहीं है, ये ह्यूमन से ह्यूमन ट्रांसमिशन नहीं है। अगर मुझे म्यूकोर हुआ है तो मेरा म्यूकोर डॉक्टर हर्ष को ट्रांसमिट नहीं हो सकता है, सो इट्स नॉट अ कम्युनिकेबल डिजीज, और ये डिजीज कॉन्टेजियस नहीं है। तो ये कहां से आता है? ये आता है एयर से, आता है हवा से, आता है। ये फंगल स्पोर्स हवा में है, और वो जब आप इनहेल करते हैं या टच करते हैं ब्रोकन स्किन पे, देखिए ये खाली नाक में भी नहीं था, अगर आपको रोड टाइप ट्रैफिक एक्सीडेंट हुआ है ना, तो आपको स्किन का भी म्यूकोर हो सकता है। सो बिलीव मी, कहीं ना कहीं स्किन में ब्रेक है, और वो जो स्टीम है ना, स्टीम वो ब्रेक करती है ये यहाँ की डेलिकेट स्किन को, और वहां से वो म्यूकोर घुसता है। सो यू विल हैव टू बी वेरी केयरफुल पोस्ट कोविड, when you have taken steroid, when you have recovered, the moment the 14 days is over, the person goes out and starts getting the freedom, and then he starts catching the second disease, which is mucor, and it is more lethal and more aur bahut ganda rog hai ye. So hamari logo ko request hai ki please do not go to gardens, sadi hui cheezon ke paas mat jaiye, apne ghar ke maliye saaf mat karo, ये फंगस देखी जाती है। सर वन मोर क्वेश्चन आई वुड लाइक टू ऐड एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम कि यूजुअली ये जो कोर्स ऑफ ट्रीटमेंट होता है डिब्राइडमेंट फॉलोड बाय द मेडिसिनल ट्रीटमेंट, तो इज देयर एनी प्रोबेबिलिटी, इट्स टू अर्ली टू से, बट रिकरेंस का चांसेस उन पेशेंट्स में फॉर म्यूकरमाइकोसिस, सो इज इट लेस, मोर प्रेवेलेंट और नॉन प्रेवेलेंट? इट इज वेरी कॉमन पार्थ भाई, बिकॉज this disease is a progressive disease. If you don't control, occasionally we have to do one surgery, two surgery, three surgery, four surgery. हम लोगों को बार बार सर्जरी करना पड़ता है। ये डिजीज अगर दोबारा नेक्रोसिस लेके आते हैं तो हम डेड टिश्यू को निकाल देते हैं, वो डेड टिश्यू में कभी एंटीफंगल एजेंट पेनिट्रेट नहीं होते हैं, इसलिए हमें बार बार सर्जरी करना पड़ता है। लोग हैरान हो जाते हैं कि मैंने एक सर्जरी करवाई, अब आप दूसरी सर्जरी बोल रहे हो, आप तीसरी सर्जरी बोल रहे हो। हम बोलते हैं कि भाई हमें आपको जिंदा रखने के लिए
ये रिकरेंस कॉमन है इस डिजीज में, और इसमें हमें इस नेक्रोटिक टिश्यू को निकालना है. सो जो फ्रेश टिश्यू बची है वहां से एंटीफंगल उस जगह में पहुंचे. और अल्टीमेट ट्रीटमेंट इज मेडिकल, अल्टीमेट ट्रीटमेंट इज वेयर डॉक्टर हर्ष इज टॉकिंग अबाउट एम्फोटेरिसिन बी, एंड एम्फोटेरिसिन बी इज द ओनली ड्रग विच कैन क्योर म्यूकोरमाइकोसिस. Sir, in your practice, how many reoccurrence percentage of the surgical patients you have noticed? What was the percentage of the reoccurrence in general? In my experience, Brijesh, that is very common. Roughly about 20 to 40% of patients will require one more surgery. And if you diagnose it early, if you are very good at debridement or the first go, you may not require second surgery at all. But believe me, the range is from 20 to 40% of time you will have to go in again. You might have to go in again and remove an eyeball also. At times, the disease is not responding. We have to do it. If it is touching the brain, we will have to do the job as early as possible. Yes, Arshbhai. It's not, I would say, the recurrence of disease. In fact, it is a continuation process. Like person first time comes with severe disease, which has already involved all sinuses, या आंख के आसपास भी उसको है, तो एक बार की सर्जरी में शायद ये पॉसिबल नहीं हो कि सब कुछ निकल जाए. सो रादर देन रिकरेंस, इट इज इन अ कंटिन्यूअस डिजीज. और सर को एक बार ऑपरेट किया, हमारी दवाएं पहुंची, जितना उसमें इम्प्रूव हो सका हुआ, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा सा नेक्रोसिस जो बोलते हैं डेड टिश्यू और रह गई या और बनी, उसको वापस निकालना है. तो रादर रिकरेंस इट विल बी अ सीवियरिटी ऑफ डिजीज एंड देयर यू नीड टू do the repeated surgery, or you call it a debridement or a cleaning process. Sir, आप ये जो बता रहे हैं 20 to 40% reoccurrence है, तो I think one common question in the mind कि अगर आपने पहली surgery कर दी तो उसके बाद में patient को क्या क्या strict precaution रखने या कितने time तक अंदर observation में रहना पड़ेगा, क्योंकि जो देख रहे हैं वो उनको एक common question आएगा कि what could be the time frame. Reoccurrence हुआ है कि नहीं वो कैसे पता चलेगा? So what would be the parameter for that? देखिए भैया, हम लोग हर weekly endoscopically check करते हैं. Okay. And the whole process goes on for 4 to 6 weeks. Then we step down, go to a step down therapy. We go on doing endoscopic. We go on doing radiological, that is CT scan and MRI. Also repeat tests are done till you are declared disease free. And even after disease free also, if we stop the medicine, we still call you to check again. Yes. So this is a disease which requires multiple visit to your doctor, multiple of endoscopies and multiple of CT scan and MRI, and a continuation of therapy. Agar aap dawai chhod rahe hain, to aapko dobara rog hone ki shakyata hai. Aur aadhi dawaiyan to dangerous. इंडिया में हर एक जगह पे आधी दवाइयां इज सो कॉमन दैट इफ यू लीव बिहाइंड अ हाफ हार्टेड ट्रीटमेंट अल्टीमेटली दिस डिजीज इज गोइंग टू कम बैक इवन मोर फेरोजियसली और जोर से वापस आएगा. ओके सर. ओके, सो देयर इज अ क्वेश्चन दैट वी आर गेटिंग इन द लाइव. सो बाय द क्वेश्चन दैट हैज बीन टॉकिंग अबाउट द स्टीम लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए. सो हियर द क्वेश्चन इज दैट आर यू सेइंग we should not take steam, or are we saying steam should be taken in a balanced proportion? So that is one question that everyone is asking in the live. And the second question is, as we say, the symptoms are detected after 15 to 20 days, then till when is there a deadline that after 2 months of the post-COVID you won't get it? And all people want to know that also. I would like to answer. मौसम, बिकॉज आई हैड अ कोविड इन जुलाई, मुझे जुलाई में हुआ था, और उस टाइम पे कोविड की मेडिसिन का इतना क्लैरिटी नहीं था. लेकिन जैसे हर्ष सर ने और नवीर सर ने बताया कि स्टीम एक रिलीजियस पार्ट हो गया है अपने लाइफ का लास्ट 1 ईयर से. वी ऑल आर टेकिंग रिलीजियसली स्टीम, आई वुड से. सो एक संस्कृत में कहावत है कि अति सर्वत्र वर्ज्यते. सो कोई भी चीज को अब अगर हम एक्सेसिवली करेंगे तो वो हार्मफुल डेफिनेटली होगा. और स्टीम में मेरा भी आई थिंक by taking multiple type of steams every hour or every 2 hours, even I have myself has undergone this because it was in July, so that it was a very scary picture. So I think the steam has to be taken in a very very balanced way, as Harsh sir ne jaise bataya. Aur dusri cheez logical jo hai ki sabhi log ek saal se steam le rahe hain,
फिर भी इतना ज्यादा कोविड क्यों हुआ सबको? सो दैट इज वन अदर क्वेश्चन वी हैव टू थिंक अबाउट इट. दैट इज माय टेक ऑन द स्ट्रीम. डॉक्टर नवीन सर. या देखिए, आप एक प्रश्न जो पूछ रही थी उसका जवाब हम लोग देना भूल गए हैं कि ये म्यूकोरमाइकोसिस कब हो सकता है. कॉमनली 10 से 14 दिन के बाद, जब आपका रिकवरी पीरियड कोविड से खत्म हो जाता है, इसके बाद में ही कॉमनली देखा जाता है. और ये कई हफ्तों और महीनों तक कभी भी आ सकता है. सो अगर आपका आपको कोविड अभी हुआ है और आपको 2 महीने के बाद भी कोई एबनॉर्मल सिम्टम है, तो आप इसे निग्लेक्ट मत करना, तुरंत दिखाना. ये आपको ससेप्टेबिलिटी अर्ली फर्स्ट 4 to 6 weeks में ज्यादा होती है, इसके बाद में कम होती है, लेकिन नहीं है, ऐसा नहीं है. सो इट इज स्टिल, यू आर स्टिल वल्नरेबल टू डेवलप म्यूकोरमाइकोसिस. ओके. और दूसरी चीज, और दूसरी चीज जो ब्रिजेश जी बता रहे थे कि जो चीज आपको फायदा नहीं दे रही है, 1 साल के बाद इतने लोगों ने स्टीम ली है, लेकिन इतना बड़ा स्टीम कोविड का सेकंड वेव भी आया है, तो आप इसको छोड़ दो ना. जब ये चीज आपको कोई फायदा ही नहीं दे रही है, तो इसको रखने में क्या फायदा है. हर्ष भैया, I need to ask you, so you mean to say is mucormycosis corona specific, जिनको COVID हुआ है उनको ही होता है, या तो हर कोई जो वेंटिलेटर पे अभी है उनको भी हो सकता है for different reasons? Yeah, see, ये commonly COVID के बाद में आपको जब critical care, critical problem जैसे oxygenation कम हो गया, आप ICU में हैं, तो आप more susceptible है. लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको कोविड नहीं हुआ है तो भी आपको म्यूकोर नहीं हो सकता है. आपको म्यूकोर डायबिटिक, जिसको कभी जिंदगी में कभी कोविड नहीं हुआ है, वो किडनी ट्रांसप्लांट पेशेंट है, उसको भी म्यूकोर हो सकता है. म्यूकोर इसके पहले था, हम लोग तो 17-20 साल से ट्रीट कर रहे हैं. म्यूकोर अभी का नया है, क्योंकि कोविड के बाद में इम्यूनो सप्रेस्ड पेशेंट ज्यादा हो गए हैं. लेकिन ये कीमोथेरेपी वाले पेशेंट, कैंसर सफरर्स, ट्रांसप्लांट पेशेंट्स और एचआईवी सब लोगों में देखा जाता था. ये रेयर था, लेकिन था. तो हाउ इज इट ट्रांसमिटेड? सो आप बोल रहे हो कि बिकॉज अभी इम्यूनो सप्रेशन पेशेंट ज्यादा हो गए, यानी अभी हम वी कैन सी द इमर्जेंस ऑफ म्यूकोरमाइकोसिस, अदरवाइज वो था पहले. सो हाउ डज इट ट्रांसफर? बिकॉज पेशेंट टू पेशेंट तो ट्रांसफर नहीं हो रहा है, राइट? एयर से फैलता है बहना. It air. Is the air. The fungal spores are there in the air. इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि आप जब vulnerable हो तब आप कोई कचरा पड़ा है वहां मत जाइए, आपके घर के अंदर साफ सुफी मत कीजिए, गार्डन में जाके, गार्डन का ये जो मेन्यूर होता है, जो मट्टी होती है ना, इसके अंदर ये इसके स्पोर्स देखे जाते हैं, एंड इट रीचेज यू. सो वेन यू आर वल्नरेबल, डोंट डू दिस काइंड ऑफ एक्टिविटी, रिमेन इन डोर. So I think that one thing we can conclude, one thing that अगर आपका कोविड ठीक भी हो गया है, फिर भी आपको मास्क और वो जो सैनिटाइजेशन का जो प्रोटोकॉल है वो स्ट्रिक्टली फॉलो करना है अप टू वेरी लॉन्ग टाइम. अदरवाइज इट कैन कैच इट लेटर ऑन, बिकॉज ये कई बार जैसे नेगेटिव हो जाते हैं, पीपल आर कंप्लीटली इन द फ्रीडम जोन. दैट्स नॉट गुड. Okay, so moving to the next question. Being a youth icon and a celebrity, Bhakti and Path here, you are also faced this situation in your friends and families. So when you think about this treatment and when you listen about it, what is your message to people in this situation to panic, to have a panic situation about all of it? Dr. Path, do you want to go ahead? I will give you that for the Thanks. थैंक्स भक्ति. बेसिकली दिस ये जो प्रश्न है वो बहुत ही उचित है, बिकॉज इन दिस प्रेजेंट टाइम अ लॉट ऑफ पीपल आर कंट्रीब्यूटिंग, दे थिंक दैट दे कंट्रीब्यूट विद देयर एक्सेसिव नॉलेज शोकेसिंग ऑन द सोशल मीडिया दैट हाउ टू प्रिवेंट एंड व्हाट इज टू बी डन. पर मुझे ऐसा लगता है कि जैसे सर ने टू ऑल द सीनियर डॉक्टर्स सेड दैट द इंफॉर्मेशन पर्टेनिंग टू म्यूकोरमाइकोसिस, of course, you on a very super speciality level, it definitely exists. पर ऐसे कई small pockets, ऐसे कई जैसे non-clinical लोग हैं जिनको पता नहीं होता, तो उनके लिए मैं तो
पहले से ही आई एम ऑलवेज इन द फेवर के करेक्ट वे ऑफ ट्रीटमेंट एंड गाइडिंग पीपल इसके उनके नजदीक के सबसे रेलेवेंट मोडालिटी के जो फिजिशियन या डॉक्टर है उनके पास आप जाइए और इन्वेस्टिगेट करवाइए बिकॉज डेफिनेटली दैट इज हाउ द फर्स्ट स्टेप विच आई वुड लाइक टू से. एंड एक जो चीज मैंने नोटिस की आप आफ्टर दिस लवली कॉन्वर्सेशन इज दैट इट इज डेफिनेटली अ ड्रेडफुल डिजीज और उसकी अवेयरनेस वो लानी बहुत जरूरी है पोस्ट कोविड बिकॉज कोविड का ट्रीटमेंट वो इतना कोविड इटसेल्फ इज सो मच मेंटली एग्जॉस्टिंग. उसके बाद ये जब होता है तब मेजोरिटी ऑफ द पीपल टेक इट लाइटली नेग्लेक्टेड और मे बी जस्ट डोंट गिव अ ग्लैंस टू इट. उसके कारण शायद द एक्सटेंट एंड द सिवियरिटी ऑफ द डिजीज ऑल्सो इंक्रीजेस. सो आई थिंक भक्ति वुड अग्री टू दैट कि जितना भी हम सब लाइक आवर एंटायर फ्रेटर्निटी इज ऑल्सो इन टू इट. सो बेसिक हम प्राइमरी चीज जो कर सकते हैं वो करेक्ट करेक्ट शब्दों में करेक्ट चीजों में करेक्ट चीजों को ध्यान के रखकर उसको प्रॉपरली समाज को अवेयर करें. भक्ति ओवर टू यू. फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू ऑल द डॉक्टर्स. थैंक यू जिन्होंने ये मैनेज किया है इतना अच्छा टॉक शो बिकॉज आई थिंक इट वॉज हाई टाइम जितने भी लोग हैं उनको राइट इन्फॉर्मेशन पहुंचे. बीइंग एन यूथ आइकन आई थिंक हमें एक बहुत ही बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है. आई रिमेम्बर व्हेन आई वन मिस इंडिया गुजरात व्हेन मैंने पहली फिल्म साइन की थी तब आई हैड प्रॉमिस्ड दैट जो प्यार मुझे लोग देंगे उससे मैं 10 गुना ज्यादा प्यार मैं देना चाहती हूँ. एंड दिस इज वन ऑफ द वेज ऑफ टेलिंग एवरीबडी ऑल आवर फैंस दैट वी रियली केयर. एंड कमिंग फ्रॉम अ डॉक्टर्स फैमिली आई रियली फील कि घर के नुस्खे होते हैं अपनी खुद की समझ भी होती है लेकिन इन सबसे ऊपर मैंने हमेशा फैक्ट्स और साइंस को रखा है. एंड इवन माई फॉलोअर्स नो दिस. हैविंग सेड दैट यू नो व्हेन यू कंसिडर अस एज द यूथ आइकन एंड द ब्रिज बिटवीन यू ऑल एंड बिटवीन द इंफॉर्मेशन एंड बिटवीन ऑल द ऑडियंस मैं एक एक्चुअल ब्रिज बनाना चाहती हूँ जहां पे हमें एक राइट इन्फॉर्मेशन मिले बिकॉज समवेयर डाउन द लाइन इवन वी आर अनअवेयर. कमिंग फ्रॉम अ वेरी एजुकेटेड फैमिली स्टिल वी हैव सो मेनी क्वेश्चंस. तो मुझे मैं ऐसा मानती हूँ कि एक ऐसा बॉडी बनना चाहिए जहां पे हमें राइट इन्फॉर्मेशन मिले और एक अच्छे फ्रेम ऑफ वर्क से वी कैन पास इट ऑन टू ऑल आवर फॉलोअर्स. आई थिंक हमें एक बहुत ही बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आज हमारे स्टेट ने और समाज ने दी है कि वी हैव टू गिव बैक राइट इन्फॉर्मेशन. लोगों में अभी भी कहीं ना कहीं वो है कि अभी डॉक्टर्स अभी पैसा बनाने के लिए बैठे हैं. हम एक चीज करने जाएंगे तो 10 चीज के खर्चे हो जाएंगे विच इज सो बैड. यू नीड टू ट्रस्ट योर डॉक्टर्स. इस टाइम पे अगर कोविड टाइम पे डॉक्टर्स बाहर निकल के सबकी सेवा कर रहे हैं सबका अगर ध्यान रख रहे हैं तो समवे यू नीड टू ट्रस्ट साइंस. यू नीड टू ट्रस्ट द डॉक्टर्स. एंड मैं जितना मानती हूँ आई थिंक एज अ सेलिब्रिटी एज अ यूथ आइकन हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि ना केवल म्यूकोरमाइकोसिस लेकिन आज के बाद जितने भी प्रश्न है वेदर इज पॉलिटिकल मेडिकल वी नीड टू टेक अ स्टैंड एंड वी नीड टू टॉक अबाउट इट बिकॉज आज हम नहीं बोलेंगे तो और कौन करेगा. सो आई थिंक फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू फॉर हैविंग अस ऑन बोर्ड. वी रियली फील प्रिविलेज कि आप लोगों में जितनी आपने मेहनत की है आप लोगों ने जितना एक्सपीरियंस है उतना तो आई थिंक वी आर वेरी यंग एंड लेस एक्सपीरियंस बट आई एम वेरी हैप्पी कि हमारे गुजरात में ऐसे अच्छे डॉक्टर्स हैं जो गुजरात और गुजरात की पॉपुलेशन को लीड करते हैं उनकी सारवार करते हैं. फॉर मी आई थिंक अगर गॉड का कोई डेफिनेशन होता है तो दे आर डॉक्टर्स. एंड आई ट्रूली बिलीव दैट ऑल ऑफ यू हैव मेड सच अमेजिंग डिफरेंस. All I need right now is कि हमारे जितने भी लोग हमें देख रहे हैं जितने भी लोग हैं उनको एक समझ होना. यू नो हमारे आई फील देयर इज ओनली एक ही कमी है डॉक्टर्स हैं और पेशेंट्स हैं लेकिन डॉक्टर्स और पेशेंट को काउंसिल करने के लिए कोई वो पोजिशन अभी भी खाली है. सो यू नो ऑब्वियसली डॉक्टर्स डोंट हैव टाइम टू एक्सप्लेन दिस टू एवरी पेशेंट. सो इफ वो बीच वाली जो काउंसिलिंग वाली फील्ड है जो वो अगर हम उसमें कोई रख सके जहां पे information, knowledge, counseling ho sake doctor patients ka. So I think it'll be great. But great initiative Parin and your entire team. And I hope hum sab milke COVID ko aur mucormycosis ko is bug ko dikha denge who's the real boss. Abhi sunne walon ko main ye batana chahta hoon ki hum jitna salute kare utna kam Dr. Navi Patel sahab, Dr.
साहब, जो ऐसे समय में कोविड में हम अपने परिवारजनों को आइसोलेट करते हैं, में और मुंह में जाके हमारी सर्जरी करते हैं, तो 100 बार हाथ जोड़ के उन सबका अभिवादन करते हैं हम लोग, कैसे सर्जन वी मस्ट अप्रिशिएट देयर सर्विसेज। और ये नहीं है कि हम डॉक्टरों के हॉस्पिटल में जाके पत्थर मारे या ताज तोड़े। एवरीवन हैज टू अंडरस्टैंड दैट वी हैव आवर लिमिटेशंस एंड वी आर ट्राइंग टू डू आवर बेस्ट इन दिस सिनेरियो एंड वी होप दैट गवर्नमेंट विल लुक इनटू द मैटर कि ये दवाएं जल्दी से सबको अवेलेबल हो जाए। आज म्यूकस पर ज्यादा डर हमको ये लग रहा है कि उस आदमी के पास दवाएं आएगी या नहीं आएगी, दैट्स द सिचुएशन। सो थैंक यू ऑल, थैंक यू वेरी मच, आई हैव सम अदर कमिटमेंट्स, आई लीव। थैंक यू सर। मैं सर जितने भी हमारे मिनिस्टर्स हैं, यू नो हेल्थ मिनिस्टर, टू प्लीज मेक श्योर कि दवाइयाँ अवेलेबल रहे, बिकॉज काफी सारे पेशेंट अभी भी, मुझे इतने सारे लोग मैसेज करते कि उनको दवाइयाँ नहीं मिल रही है। तो आई थिंक लाइक यू नो मिस्टर हर्ष सेड that you know I really feel ki together we should form a body and urge our you know health ministers to get the right medicine on right time and to everybody. If I have to say something Bhakti, then I would say that we are the soldiers without ammunition and guns, so yes. please give us ammunition and guns, walk with us. We want the drugs, we my surgery is useless। हर्ष भाई की इतनी भी नॉलेज का कोई वैल्यू नहीं है जब दवाइयां नहीं है। ये कितना भी करेंगे ब्रिजेश भाई, हम कुछ It's भी impossible. नहीं कर पाएंगे। यस यस इम्पॉसिबल, वी नीड मेडिसिन। सो द टुडेज लाउड एंड क्लियर मैसेज शुड बी दैट वी कैन एयरलिफ्ट द ड्रग्स, देयर इज नो एपिडेमिक ऑफ म्यूकोरमाइकोसिस आउटसाइड इंडिया। एग्जैक्टली, यू एयरलिफ्ट एज वी इफ कैन एयरलिफ्ट ऑक्सीजन प्लांट्स, वी कैन एयरलिफ्ट ड्रग्स। It's not difficult. It's just a desire and will to fight this. See, my closing remarks would be, I think there is two, three things we have emerged in this talk. Jaise Bhakti ne bataya, Parth ne bhi bataya. I think we as a citizens, we have to change our priorities. Because we have never put the priority as a health and the education on the highest level. So I think we all have to introspect. That's the first thing which COVID and the mucormycosis has taught us. Second thing, being in the medical fraternity, Parth himself is a doctor, Bhakti's father is a doctor, we are all almost touched with the same profession. We have seen one case when one of the doctor has committed a suicide in the hospital just 2 weeks back, because he could not see the dead bodies every day. So that is a sensitivity doctors are carrying. We have seen day before yesterday, Dr. K.K. Agarwal we have lost. Yes. So there are number of doctors who laid their life. I think last year it is more than 750 doctors laid their life. This year, still the number of counts are going on. I don't see any other profession has given the life for the COVID. So to blame the medical fraternity as a whole because of some few incidents are coming in the publication and the newspaper, I think meri janta se ye appeal rahegi ki doctors are working for the patients. Few of them may have the problem, but by and large, they are working for the patients day and night. This is my message for the people. As we all respect and salute all the medical fraternity out there who are doing a tremendous job right now. So we just have to go with them. And we are getting some more questions in the Facebook Live. I would ask you that, which is, amphotericin is a big headache. So can we use alternative like maca fungus, which is already liposed? This is one question. And the second question is, can we restrict mucormycosis by wearing a proper mask on post-COVID period? We can definitely prevent by wearing a mask and utilizing all the protocols. So mucormycosis is a preventable disease if you don't venture out and wear mask, number one. Number two is the microfungi, which the person is talking about. It is not the treatment for mucor. It is an alternative medicine used for another fungus called Candida albicans, a Candida species, and this is the drug which is not very effective in mucor. So you cannot utilize all the drugs which is available for treating mucor, because mucor doesn't get killed by those drugs, and it is a wastage and they are toxic molecules.
Very true. Okay. So now we have one more question, which is related to oral surgery and replacement of missing jaw or teeth in rehabilitation. I would like Mr. Brijesh Patel to tell us more on it. See, as we all know, हमने जैसे देखा कि जो mucormycosis का जो main area है, जैसे अगर मैं यहाँ पे हाथ लगाता हूँ, तो ये जो area है यहाँ का, this is a mainly which is involved, अभी जो देखा गया है वो, 90% cases. Tooth, जैसे मेरा subject है कि tooth patient आते हैं, tooth weakness के साथ, which is sometimes unusual, जैसे routine में problem नहीं है, पर patient is suddenly developed that phenomena कि tooth मेरे weak हो रहे हैं. गम्स में सूजन है, अंदर अल्सरेशन हो रहा है, कई बार ब्लैक अल्सरेशन आता है ऊपर के पैलेट में, गम्स सूजन वाले हैं, ब्लीडिंग हो रही है. मेरी एक सजेशन ये रहेगी कि पेशेंट्स कई बार, एक तो ये डर की वजह से, क्योंकि अभी ये mucormycosis का डर का माहौल ऑलरेडी है, तो कई बार पेशेंट डर की वजह से डायग्नोसिस के लिए नहीं जाते, वो एक सबसे डेंजरस पार्ट है. दूसरा, अगर आपको ऐसा कोई भी माइनर सिम्टम्स, अगर रूटीन में भी नॉर्मल प्रॉब्लम भी अगर है, तो उसको लाइटली लेने की जरूरत नहीं है, भले ही वो नॉर्मल डेंटल प्रॉब्लम हो. बट ये टाइम पे, अभी जब यहाँ पे ये कोविड और म्यूकोरमाइकोसिस चल रहा है, बेटर यू बी लिटिल बिट मोर ओवर प्रिकॉशनरी एंड चेक विथ योर डेंटिस्ट, योर ईएनटी सर्जन, योर ऑप्थल्मिक सर्जन, कि ये क्या हो रहा है. आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कई बार ये एक साइकोलॉजिकल फिनोमिना हो जाता है कि पेशेंट्स हाथ पकड़ के दांत को हिलाना भी शुरू कर दे कि हिल रहा है कि नहीं हिल रहा है. All this type of phenomena, which is a psychological concept, that also is emerging. But एक चीज है कि अभी के जो scenario में कुछ भी abnormal आपको दिखता है, during COVID अगर hospitalization में भी अगर आप हैं और आपको नाक और ये eyes के नीचे में कुछ pigmentation दिख रहे हैं, आपके नजदीक के doctors, nurse या जो भी relative है, उसको भी आप बोल सकते हैं कि something, I am feeling something change. All these are the very initial stage, जो जितने भी initial सिम्टम्स है उसके ऊपर ध्यान देना है अभी के टाइम पे. एज फार एज रिप्लेसमेंट इज कंसर्न, डॉक्टर नवीन सर नोस मोर की जो सर्जरी होती है म्यूकोरमाइकोसिस की, डेंटल सर्जरी, ओरल सर्जन, यूरिनरी सर्जन, डेंटिस्ट, वो जब सब करते हैं, वो बहुत एक्सटेंसिव सर्जरी है, क्योंकि उसमें हम सभी दांत, जॉ का जो बोन है, हड्डी है, वो भी पूरी रिमूव करनी पड़ती है कई केसेस के अंदर. सो वो जो रिप्लेसमेंट आता है वो नॉर्मल डेंटल रिप्लेसमेंट, जैसे हमने ब्रिज बना दिया या दांत का डेंचर बना दिया, वो रिप्लेसमेंट यूजुअली नहीं आएगा. दैट इज अनदर ब्रांच विच इज अ प्रोस्टोडोंटिक्स इन द डेंटल सर्जरी डिपार्टमेंट. वो पूरा आर्टिफिशियल टूथ रिप्लेसमेंट, एक तरह के काम बोल सकते हैं कि प्लास्टिक सर्जरी रिप्लेसमेंट, जिसमें हम डेंटल इम्प्लांट्स भी यूज कर सकते हैं, नॉर्मल डेंचर भी यूज कर सकते हैं, बट एक पूरा स्पेशलाइज डिपार्टमेंट है, दैट इज कॉल्ड प्रोस्टोडोंटिक्स. और वो काफी केसेस में ये म्यूकर कंप्लीटली क्योर होने के बाद उनको यो ट्रीटमेंट के लिए जाना पड़ेगा, जहां पे हैवी डिसफिगरमेंट हुआ है. बट उस सभी प्रोसीजर की ट्रीटमेंट अवेलेबल है, उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है. मौसम, कैन आई ऐड वन क्वेश्चन? ओके. म्यूकोरमाइकोसिस है, आप क्या करोगे? लाइक यू डोंट हैव एन ऑप्शन इन आईसीयू और प्रोबेबली इन आप जब जनरल वार्ड में जाते हो, तो जहां पे आपके पास ऑप्शन ही नहीं होता है कि आप अपने बेड चेंज करवा सको, एंड ऑल्सो यू आर ऑन ऑक्सीजन मास्क, तो आप मास्क भी नहीं पहन सकते. सर, यू सेड इट्स एयरबोन, तो फिर इट्स गोइंग टू बी अ डिफिकल्ट टास्क फॉर आजू बाजू के पेशेंट. देखिए, ये म्यूकोर माइकोसिस आपको आईसीयू एयर में नहीं देखा जाता है. ICU air is far cleaner than what you see into a roadside. कचरे के डिब्बे के पास जाओगे, सो आईसीयू में नहीं देखा जाता भक्ति. ये इट इज सेड दैट इट स्प्रेड्स बाय द ऑक्सीजन मास्क, बट वी ऑलवेज मेक श्योर दैट वी यूज अ डिस्पोजेबल सिंगल यूज फॉर ईच पेशेंट, एंड इट डजंट गो फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर. यू डोंट नीड दैट स्पेसिंग बिटवीन द बेड्स. वॉट इज रियली रिक्वायर्ड इज दैट वी हैव टू स्टार्ट टेकिंग केयर वेन यू आर रिकवर्ड, वेन यू आर आउट ऑफ द हॉस्पिटल. That's where they catch. But it is spreading by air. I've seen some beds, and I've seen, because I've been taking a lot of hospital rounds right now, I've seen ki aaju baaju ke beds mein mucormycosis ke patients aaye hain. So as I'm talking layman, okay? So as a layman patient's relative, I'm very scared ki, mere relative ke baaju mein do mucormycosis ke patients hain. So wo jo dar hai, wo mera... बराबर है कि गलत है? गलत है भक्ति. ये एक दूसरे बगल वाले दर्दी से दूसरे दर्दी में नहीं जाएगा. मैं सर्जरी करता हूँ, मैं रोज लोगों के
अंदर सबसे डेड टिश्यू को टच करता हूं. ऑफ कोर्स आई क्लोज बट आई टच. इफ इट इज देयर इन द एयर इट विल गो टू माय नोज आल्सो. इट विल मी एंड माय होल व्हाट इज द माय एनस दैट इज माय कलीग एवरीबॉडी वुड गेट अफेक्टेड. सो इट डजंट स्प्रेड दैट वे. इट इज बेसिकली अ स्पोर एंड इट नीड्स अ ब्रोकन स्किन. ट्रस्ट मी टू थिंग्स इज देयर इन द एयर. इट नीड्स अ ब्रोकन स्किन टू लॉज. आपकी इंटेक्ट स्किन पे कभी नहीं आएगा वो. आपके ऊपर आसपास में भी म्यूकर है लेकिन वो घुसता नहीं है शरीर में. और वहां जाने के बाद उसको अंदर ग्रो होना है. वो लग भी गया है तो उसको अंदर ग्रो होना है. उसके लिए उसको एक मीडियम चाहिए जिसे एसिडोटिक मीडियम बोलते हैं. कीटो एसिडोटिक वाला मीडियम, एसिडिक मीडियम. और वो आयरन रिच होना चाहिए. इसका खुराक है आयरन, लोह तत्व. वो उसके ऊपर ये खुराक, इसको खुराक भी चाहिए. अगर लॉज भी हो गया है, अगर इसको खुराक नहीं है तो वो सरवाइव नहीं कर पाएगा. So, मेरा रिलेटिव जो आईसीयू में है उनको कुछ नहीं होगा अगर बाजू में कुछ नहीं होगा. एक चीज मैं बोलना चाहूंगा कि अभी का जो स्टेज है, जैसे डॉक्टर नवीन सर ने भी बताया, डॉक्टर हर्ष सर ने भी बताया कि अभी का जो म्यूकोर माइकोसिस अभी हम गुजरात में जो प्रिवेलिंग दिख रहा है उसका एकदम एब्सोल्यूट क्लियर कट कॉज हमको एग्जैक्टली नहीं पता है. इफ आई एम नॉट रॉन्ग डॉक्टर नवीन सर, इट कैन बी स्टीरॉयड, ओवर यूज ऑफ द स्टीरॉयड. इट कुड बी फ्रॉम द ऑक्सीजन, जो काफी चीजों में हम देखा गया कि ये सब चीजें आ रही है बाहर. देर मे बी मेजर कॉज फॉर द शुगर पेशेंट्स और ड्यू टू द रेमडेसिविर द शुगर लेवल्स अप गोज अप बिकॉज ऑफ द स्टीरॉयड्स. दिस ऑल कैन कंबाइंड. बट एक चीज क्लियर है कि काफी पेशेंट ऐसे हैं जिसको, जैसे सर ने बताया कि कोविड भी नहीं हुआ है, उन्होंने स्टीरॉयड भी नहीं लिया है. और हमारे ग्रुप में काफी ऐसे केसेस आए हैं जिसमें ये दोनों चीजें नहीं है. दे स्टिल दे आर हैविंग द म्यूकर माइकोसिस, ऑपरेटेड जस्ट रिसेंटली लास्ट वीक. सो एक चीज है कि हमको ध्यान रखना है, जो भी ये सिम्टम्स अभी दिख रहे हैं उसको हमको क्लोजली मॉनिटर करना है. वी डोंट हैव टू पैनिक बट वी हैव टू बी वेरी वेरी विजिलेंट टू सी ऑल द स्मॉल सिम्टम्स. इफ समथिंग इज हैपनिंग एबनॉर्मल, डोंट वेट द थिंग्स टू हैपन गो रॉन्ग और गोइंग मोर वर्स अबाउट इट. And I want to add, don't resist investigations. If your doctor tells you to get an a CT scan or an MRI, get it done. He will not get it done for the drop of a hat. He will have substantial suspicion on examination. Then only he will request a scan. So please get an investigation. Don't resist. Kal main 3 din ke baad karaunga. Aisa mat karna. And don't we have to go for the WhatsApp University with all the different brands of the medicines, different treatment plannings and different outcomes? It's a really danger in the medical practice. Okay, now I would like Mr. Mayank to take over the panel. Thank you, Dr. Naveen, Dr. Harsh, Dr. Vijesh. सबसे पहले as a मेरा और परिन का यही कहना था कि एज अपने इतना कीमती समय लेके आए यहाँ पे. जो सबसे सही था कि सर ने, विजय सर ने भी बोला कि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में बहुत सारा मतलब अज्ञान बोल सकते हैं. सब अपने हिसाब से सब कुछ चीजें किए जा रहे हैं. तो सबसे पहले ये अवेयरनेस हुआ, बहुत सारे चीज आपने बहुत अच्छे अच्छे से भी भार दिया कि भी जैसे ओवर एक्सेस ऑफ टी, ओवर अर्ली स्टेज सतर्कता क्या हो सकती है, अल्टरनेटिव क्या हो सकते हैं. क्योंकि बहुत सारे मैं और परिन एवरीडे के 400-500 फोन कॉल्स ले रहे हैं कि भी ये हमें इंजेक्शन नहीं मिल रहे, यहाँ से ये कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं. बहुत सारे लोग अपने हिसाब से एक मैसेज बना के फ्लोट कर रहे हैं. तो सबसे पहले थैंक यू वेरी मच सर, आपने इतना अच्छे से टाइम दिया. आई थिंक हमने बहुत सारे वेबिनार अभी देखे पर इतना डिटेल में किसी ने भी इतने डिटेल में इतना अपने नॉलेज नहीं दिया. Second, sir, Bhakti Kubhawat and Parth, as a youth icon, आपने सही में आपने बोला और आपने टाइम भी दिया उसके लिए, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी अच्छे से काम कर रहे हैं. पर जो कंसर्न है, पार्थ ने भी बोला कि भाई रिलेवेंस जो नॉलेज अभी कहीं पे है कहीं पे नहीं है. तो हमने देखा है कि आपके भी सोशल हैंडल्स पे आप जो भी रिलेवेंस नॉलेज होता है, जो इंफॉर्मेशन है, वो आप पास ऑन कर रहे हो. ऐसे वेबिनार में आप पार्ट ले रहे हो कि भी एटलीस्ट आपके फैन फॉलोइंग है. तो जो मैसेज, जो सही मैसेज है, वो
मतलब पब्लिक को जाए कि क्या चीज पैनिक करनी है, क्या मतलब पैनिक, मतलब लोग, कई लोग पैनिक हो रहे हैं, कोई लोग उसको जैसे सर ने बोला कि भाई बोल रहे कि सिटी स्कैन करवाना है, एमआरआई करवाना है, पर लोग नहीं कर रहे हैं। तो एज अ सेलिब्रिटी आप भी हेल्प कर रहे हो, तो आई एम सैल्यूट, थैंक यू, आपने भी इतना। और स्पेशली भक्ति, मुझे पता था आप थोड़ा सा मेडिकली भी आपका जा रहा है फैमिली में। This life from the hospital, लेकिन मैं आज बोलना चाहती हूँ, मेरे पापा ने मुझे अभी मैसेज किया, is right in front of me, and उन्होंने ऐसा किया कि I was always a fan of Dr. Harsh Toshniwal, but अभी इसके बाद मैं जितने भी डॉक्टर्स हैं उनका फैन बन गया हूँ। So things get better. I'm gonna invite all these doctors to my place for lunch and dinner. Parts का तो pending है, but I really want to see the wonderful, talented doctors that we have at my place, and probably take this, ये जो आपने एक ये group बनाया है, इसको हम और बड़ा बनाएंगे, that is my promise. Thank you, uncle. Thank you. Yes, Parik, closing remark. Hola there, बहुत अच्छा session रहा आपने, जो चीज सोची थी point to point हम लोग discuss कर पाए, और mind you and me every day we know 400 से 500 कॉल अटेंड करना जस्ट फॉर वन थिंग, ये इंजेक्शन मैनेज करके दो, आपने बहुत मदद की है कोविड के अंदर, हमको बेड अरेंज करवा के दिया टाइम टू टाइम, एम्बुलेंस अरेंज करवा के दिया। अब लोगों का जो टारगेट है कि हमको इंजेक्शन कहीं से भी मैनेज करवा के दो, लास्ट वीक मयंक रात को 2 बजे मैंने फोन किया था आपको, मेरा एक रिलेटिव है उसको 9 वायल्स चाहिए, 3 दिन से वायल्स नहीं मिला है, एंड डॉक्टर सेड के उसका आईज तक इन्फेक्शन चला गया है, शायद आईज निकालना पड़ेगा, और रात को 2 बजे मैं वायल्स ढूंढने के लिए मार्केट में गया था पर कहीं नहीं मिला। दैट इट्स अ टफ टाइम फॉर एवरीवन, सो अगेन आई वुड लाइक टू से समथिंग ऑल द डॉक्टर्स कि ये सिचुएशन में जो पैनिक होता है फैमिली मेंबर्स के थ्रू, जो हमारे पास आते हैं रात को 2 बजे, सुबह 4 बजे, सुबह 5 बजे कॉल्स हमने अटेंड किए हैं, तो उसके लिए पैनिक तो ना करे, तो क्या एक मैसेज रहेगा? देखिए भैया, हर एक चीज का कहीं ना कहीं तो सॉल्यूशन है, एंड वी प्रे टू द गॉड दैट वी विल हैव अ क्विक सॉल्यूशन कमिंग इन। द मैसेज हैज गॉन टू ऑल द पीपल हु नीड दैट, एंड वी विल हैव अ सॉल्यूशन कमिंग वेरी सून। ये थोड़ी सी तकलीफ की बात है, हम वी विल टाइड ओवर, वी विल will definitely win this battle. So it's just the time which is required. We have to walk with our authorities as well, that they come out with the solution. But kahi baar cheeze ek din mein produce nahi ki ja sakti. There is a problem with the system also. So yes. I think we will have a solution very soon, and we will have this battle we all win. We can win together. Yes, I think we can we have a very fruitful discussion. And yes, very much. And before we are closing, I would really like to thank Dr. Naveen sir and Dr. Harsh sir with a very very short notice. As Dr. Naveen sir, I had experience. He's always come to the task whenever I call him within 24 hours. It was really nice to have Dr. Harsh. I would like to thank Bhakti and Parth. I could meet after a long time, both of you, by this medium. And both this young chap, Mayank and Parin, who are doing excellent work as far as this young battery is helping the society. I have gone through their profile that they are helping the society day and night. I think this is what the power we have in India. And I think this is a real motivation for the others to see you guys, that you are working for the society. And I think that's why India is winning all the way. So with that note, I am really thanking everyone who is involved in this webinar in a very, very short notice. But I think it will be a really fruitful fun for everyone. Absolutely. Thank you Thumbs so much. Thumbs up to 2 COVID warriors, the two young guys who has been doing great job. Thank you, Parth, and thank you, Bhakti. It was a thank real nice meeting all of you. Thank you. Same here. Good night, Bridget. Good night, sir. Good night, Bhakti and Parth. Good night. Good night, everyone. Yes.